नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू ओम योर हेल्पर। हमारे वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही अपडेट रहने के लिए बेल बटन पर जो क्लिक भी करें। बोल रही हूँ बिना माइक के बोल रही हूँ। नॉर्मल फ़ोन पर रिकॉर्ड कर रही हूँ। पहले हम माइक बनाना सीख लेते हैं, उसके बाद मैं अपना आपको आवाज़ माइक पे सुनाऊंगी। आज मैं आपको एक बहुत औसम ट्रिक बताने वाली हूँ। 1 रुपए से भी कम दाम में आप अपने ईयरफोन को एक प्रोफेशनल माइक में बदल सकते हैं। आपको इसके लिए एक फोम की जरूरत पड़ेगी जो कोई भी कपड़े के सामान के साथ आपको मिल जाती है। फिर एक सेलो टेप की ज़रूरत पड़ेगी और एक सीजर की ज़रूरत चाहिए हमें सेलो टेप को काटने के लिए। और ये एक हमें ईयरफोन चाहिए बस, और आपका काम हो गया। आप एक प्रोफेशनल माइक बनाने के लिए रेडी है सकते हैं। अब हमें करना यह है कि इस माइक को अब हम इस फोम में लपेट देंगे, और लपेटने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि किस टाइप का साउंड इससे आ रहा है। आपको इस तरह से एक रेक्टेंगुलर शेप का फोम ले लेना है। उसके बाद हम इसे इस तरह माइक को हम यहाँ रख देंगे। उसके बाद अब हम इसे इस तरह से कवर अप कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमने इसे पूरी तरीके से कर लिया है रोल। अब इसे अच्छे से रोल करने के बाद हम लगा देंगे इसमें सेलो टेप। हमने लगा दिया है इसमें अपना ये सेलो टेप, और अब ये माइक यूज करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। मेरे पास अभी सेम टू सेम इसी तरीके का माइक है जिसमें मैं अभी बोल रही हूँ, और आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है। कोई भी नॉइज़ नहीं सुनाई दे रहा है और एकदम मेरी आवाज़ क्लियर है। अगर आप एक यूट्यूबर हैं या फिर आपको आवाज़ रिकॉर्ड करना अच्छा लगता है तो इस उपाय को ज़रूर आजमाएं और बेहतरीन रिजल्ट पाएं। सब्सक्राइब आवर चैनल एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स। थैंक यू।